यह देखो प्यारे बच्चों मिनी एक्सकेवेटर, इसको मिनी एक्सकेवेटर कहते हैं। यह छोटी खुदाई मशीन होती है। यह देखो प्यारे बच्चों आर्टिकुलेटेड डंप ट्रक, इसको आर्टिकुलेटेड डंप ट्रक कहते हैं। यह बड़ा डंप ट्रक होता है। यह देखो प्यारे बच्चों टेली हैंडल, इसको टेली हैंडल कहते हैं। यह मशीन दूर तक सामान उठाकर रखने में मदद करती है। यह देखो प्यारे बच्चों फोर्क लिफ्ट, इसको हिंदी में फोर्क लिफ्ट कहती है। यह मशीन भारी सामान को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रखने के लिए उपयोगी होती है। यह देखो प्यारे बच्चों बैकहो लोडर, इसको हिंदी में बैकहो लोडर कहती हैं। यह मशीन आगे से मिट्टी उठाती है और पीछे से खुदाई करती है। यह देखो प्यारे बच्चों रोड रोलर, इसको हिंदी में रोड रोलर कहती है। यह सड़क बनाने वाली मशीन है। यह देखो प्यारे बच्चों ट्रैक्टर ट्राली, इसको हिंदी में ट्रैक्टर ट्राली कहती है। यह ट्रैक्टर के पीछे लगने वाली गाड़ी होती है। यह देखो प्यारे बच्चों ड्रिल रिग मशीन, इसको हिंदी में ड्रिल रिग मशीन कहती है। यह मशीन जमीन में गहरा छेद करने के काम आती है। यह देखो प्यारे बच्चों क्रॉलर क्रेन, इसको हिंदी में क्रॉलर क्रेन कहती हैं। इस क्रेन के नीचे पहिए की जगह चैन जैसी पट्टियां होती है। यह देखो प्यारे बच्चों रफ टेरेन क्रेन, इसको हिंदी में रफ टेरेन क्रेन कहती है। यह क्रेन ऊबड़ खाबड़ जमीन पर भी आसानी से चल सकती है। यह देखो प्यारे बच्चों पाइप लेयर मशीन, इसको हिंदी में पाइप लेयर मशीन कहती है। यह मशीन बड़े पाइपों को जमीन में रखने के काम आती है। यह देखो प्यारे बच्चों कॉम्पैक्टर मशीन, इसको हिंदी में कॉम्पैक्टर मशीन कहती है। यह मशीन मिट्टी या सड़क को दबाकर मजबूत बनाती है। यह देखो प्यारे बच्चों टैंडम रोलर, इसको हिंदी में टैंडम रोलर कहती है। यह सड़क बनाने वाली मशीन है। यह देखो प्यारे बच्चों वाइब्रेटरी रोलर, इसको हिंदी में वाइब्रेटरी रोलर कहती है। यह रोलर मशीन कंपन वाइब्रेशन के साथ जमीन को दबाती है। यह देखो प्यारे बच्चों कंक्रीट मिक्सर मशीन, इसको हिंदी में कंक्रीट मिक्सर मशीन कहती है। यह मशीन सीमेंट रेत गिट्टी और पानी को मिलाकर कंक्रीट बनाती है। यह देखो प्यारे बच्चों मिनी डंपर, इसको हिंदी में मिनी डंपर कहती हैं। यह छोटा डंपर वाहन है।